हेलो एवरीवन, वेलकम बैक माय चैनल। और देख सकते हैं हमारी ट्रेन आ गई। ये है S6, हम चढ़ेंगे S7 में, सीट नंबर 32। और ये है S7 जो भी बंद है, ये खुलेगा। खाली है। देख सकते हैं अंदर का इंटीरियर। और भी बंद है, तो वेट कर लेते हैं। और ये घंटा समय है और हम लोग इस ट्रेन से जाने वाले हैं पटना। ये पूरा दिखा देते हैं। ये धनबाद जंक्शन पे खड़ी है ट्रेन। पटना धनबाद है S7। से जाने वाले हम लोग पटना। और ये गंगा दामोदर एक्सप्रेस है। और आपको थोड़ी देर में अंदर का इंटीरियर दिखाते हैं। आइए आपको अंदर का इंटीरियर दिखाते हैं। मेरा है साइड अपर। मेरा है ये 32। लगता है, लेकिन हमको लगता है नए साल का ये उम्मीद है। हाल तो हमको कोई उम्मीद नहीं है। तो यहाँ पर थैंक यू भैया। वेलकम भाई। देख सकते हैं पानी है। इंटीरियर है। अब आप लोग को पटना में दिखाऊंगा वहाँ पर कैसा है। तो रात को 10:30 बज गया। रात को तो इम्पॉसिबल है। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए जय हिंद, गुड नाइट, शुभ रात्रि, बाय फ्रेंड्स।